आज मेरे पास है टूटा फूटा गेमिंग सिस्टम जो 10 दिन पहले हमारे पास आया था। हमने इसको पूरा सही करके कस्टमर को दे दिया था, लेकिन इस बार कस्टमर को इसमें करना था कपड़े चेंज, मतलब कैबिनेट चेंज करना था। तो हमने ले लिया ये एंटी स्पोर्ट्स का 205 कैबिनेट और इसमें करने वाले सारे कंपोनेंट को इंस्टॉल। अब कर करके दोनों ग्राफिक को हमने बाहर निकाल लिया, मदरबोर्ड को भी बाहर निकाल लेते हैं। मदरबोर्ड भी बाहर निकल चुका है, एसएमपीएस को भी निकाल लेते हैं। सारे कंपोनेंट को बाहर निकालने के बाद अपने एसएमपीएस कैबिनेट को खाली कर देते हैं और सबको एकदम क्लीन करके और इस कैबिनेट में फिट करते हैं। लेकिन इस कैबिनेट में वैसे मदरबोर्ड तो फिट ही नहीं हो रहा है। फिर हमने ले लिया ये MSI का बहुत बड़ा कैबिनेट जिसके अंदर अपना पीसी बिल्ड हो चुका है। और भाई साहब इसकी फुल वीडियो अपने चैनल पे आ चुकी है, तो जाके उसको भी देखें। और वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक बाय बाय टाटा। थैंक्स।